दोस्तों आज इंसान बहुत आगे जा चुका है। वो अपनी धरती से दूर दूसरे ग्रहों पर जाता है, लेकिन उसकी सोच अभी भी बहुत पीछे है। अगर कोई उसे जानवर कहे तो वो अपने आप को बहुत कम समझता है और उससे नाराज हो जाता है। लेकिन उसे कोई शेर कहे तो बहुत खुश हो जाता है, अपने आप को महान समझता है। लेकिन माना कि शेर किंग ऑफ द जंगल है, लेकिन वो भी एक जानवर है। जो आपको जानवर कहता है उसे पहले आपको बताना है कि शेर भी एक जानवर है और एक दिन खुद आप मुझे शेर कहेंगे। इसे और ज्यादा मोटिवेशनल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए।